एक रिपोर्ट और है जो ये कहती है कि सोते वक्त अगर शरीर के ऊपरी हिस्से को हल्की सी ऊंचाई दे दी जाए, यानी कि तकिया थोड़ा सा ऊंचा लगा ले, तो फिर खर्राटों को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन क्या हर रोज इस तरीके से ये कहते हैं कि आसान उपाय ये करने की वजह से क्या ऐसा नहीं है कि स्पाइनल प्रॉब्लम खड़ी हो जाए? क्योंकि आप तो हमेशा कहते हैं पतला सा तकिया होना चाहिए। स्ट्रक्चरल इम्बैलेंस होगा, स्पाइन की प्रॉब्लम होगी, और स्ट्रक्चरल इम्बैलेंस होने से, स्पाइन के रोग होने से पूरा जीवन का ताना बाना ही गड़बड़ा जाएगा, गड्ढा मड्ढा हो जाएगा। इसलिए कुछ लोग ऐसे सिराना थोड़ा ज़्यादा ऊंचा करके ऐसे बैठ, कुछ लोग पैर ऊपर करके, ये इमरजेंसी में अपवाद रूप में तो कभी कभी किया जा सकता है, लेकिन हर दिन की दिनचर्या का ये हिस्सा होने से समस्या बहुत तरह की बढ़ेगी। इसलिए शवासन में सीधे लेटें या करवट भी लें तो उसके भी तरीके हम सोने के बताते हैं, उसी तरह से करना चाहिए। ये तरीका ठीक नहीं है कि आपने अपना सिरहाना ऊंचा कर लिया और उससे भी थोड़ी बहुत राहत मिलती है, ज़्यादा राहत नहीं मिलती स्नोरिंग में, स्लीप एपनिया में और पेप्टिक अल्सर में।